ਆ ਜਿਹੜੇ ਆਰਥੋ ਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਟਗੋਰੀ ਪੇਰਲਾਕ ਤੋਂ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪੰਚਕਰਮਾ ਤੋਂ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਨਰਿਸਿੰਗ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਡੇ ਆ ਵੀ ਜਾਂ ਢਿੱਡ ਦੇ ਹੱਡੀ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਜਾਂ ਸਰਵਾਈਕਲ ਕੇਨ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜੀ ਆ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡਾ ਆਰਥੋ ਵਿੱਚ ਜੁੜਦਾ ਹੈ ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਤੇ ਹਰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਜੋ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਗਭਗ ਕੱਤਵੇਂ ਸਾਡੇ ਵੈਦ ਕਰਤਾ ਹਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਚੱਕ ਤੇ वैदिकर्मा पंजाब का बैस्ट होस्पिटल अस करके कह रहे हैं क्योंकि इसे सानू बेस्ट डॉक्टर सेवावान मिलती क्वालिटी ऑफ ट्रीटमेंट मिलता है जो अभी चाहते हैं कि अभी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट करवाना तो जरूर सानू वधिया तो टू बैस्ट डॉक्टर ने आयुर्वेद है वैदिकमा आयुर्वैदिक होस्पिटल जाते हैं तो पेटेंट न मेरी एक रिक्वेस्ट जरूर है कि जे असी माइंड प्रिपेयर किया है कि अभी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट किसी भी प्रॉब्लम वास्तव लैंना है तो जरूर सानू थोड़ा टाइम दो एक अर्ली अप्रोच करो तो इस मैं इस करके कहना चाहना कि कई बार कैंसर से ते भी पेशेंट है सानू लास्ट मोमेंट से ट्राई कर दिया चलो जो किसी वालों सब पास जवाब आता फिर अभी आयुर्वेद नहीं में स्टार्टिंग सबस रिजल्ट मिल सकते हैं जो तो सूँ पता चल गया कि सूर्य कैंसर मिलेगा कुछ भी स्टेज है सू अप्रोच जी वैफे करना होस्पिटल आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट किस तरह के ज्यादा मैं कह रहा क्योंकि देखो वैविकमा डॉक्टर ने जिन्होंने पी एच डी आयुर्वेद की इतों तक कि नारी वि गया गुप्त हुई है स्पैशल डॉक्टर आतेन के स्पैशलिस्ट डॉक्टर स्पैशल नागपुर तो आते रहे असि कैंप भी तीन तीन महीने ऑर्गेनाइज करते हैं लेकिन डेली भी ओ पी डी जीपिटल हर एक ट्रीटमेंट जो है अलग अलग डॉक्टर

थरैपीक नहीं जितों किसी को आराम आ रहा है, है। तो आयुर्वेद की थैरेपी बैस्ट इस करके भी हैॉडी हेल्दी रखती है कि किसी तरह का जोड इफैक्ट नहीं होंगे तो कुछ थैरेपीजैक्ट के थोड़े चांस रेंगे इस करके आयुर्वेद जो बैस्ट इस करके ही मनैक्ट सर वैदिकवेदिकॉस्पिटल एससीएफ थर्टी टू थर्टी वन हरबल स्टेट मार्केट का रोड मैं डॉक्टर भागव्य सिंह रावंदे महाराष्ट्र नागपुर से आई हूँ यहाँ वेजिट करना ने में हमने अभी कैंप रखा है कल जलंधर में कैम्प था और अभी आज और कल तो दो दिन का विगत पच्चीस साल से मैं इंफर्टिलिटी में पेशेंट कर उनके लिए हमने अभी हमारा ये कैंप रखा है और नाड़ी भी करती हूँ मैं नाड़ी के इंटरनेट है ठीक हूँ मेरे फॉरन में भी नाड़ी के लिए के तो नाड़ी का जो एक एंशन नाड़ी का जो पार्ट है नाड़ी एस्ट्रोलॉजी वो वाली नाड़ी में करती हूँ तो एक्चुअली नाड़ी से क्या होता है ना कि पेशेंट को बहुत सारे ढेर सारे टेस्ट प्रॉब्लम नहीं करना पड़ते हैं और नाड़ी से हमें पता चल जाता है कि क्या बीमारी हो और नाड़ी से निदान जो होता है ना वो अचूक निदान होता है क्योंकि टेस्ट में तो भी गलती हो सकती है लेकिन तो नाड़ी हम डायरेक्ट पेशेंट का हाथ पकड़ के कर रहे हैं उसके हाथ धूप देखते तो इससे हमें उसमें गलती होने की कोई गुंजाइश नहीं होती है और हम पूरे आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट करते हैं पेशेंट को पूरा सेफ मेडिसिन होते हैं और यहाँ बहुत से पेशेंट को भी फायदा हो चुका है जिनको बायोलॉजिकल सूखला है जो लोग मी बंद है जिनको गर्भाशय में गठान है जिनको पीड़ी उड़ी है जो जिनमें शुक्राणु की कमी है जेंट्स लोगों में या जिन लोगों में काउंट की कमी है शुक्राणु की मोटिलिटी की कमी है इनका भी हम कह करते हैं और हम काउंसलिंग भी करते हैं जिनको बच्चे नहीं है और हस्बैंड करता हम काउंसलिंग करते हैं उनको सलाह देते हैं कि इनफर्टिलिटी किस किस वजह से होती है जैसे खान पान का ध्यान रखिए नशीले पदार्थों से दूर रहिए प्रॉपर नींद लीजिए हस्बैंड वाइफ दोनों का बॉन्डिंग अच्छा रखती है स्ट्रेस को कम करिए है ना क्योंकि तो ये कुछ कारण होते हैं और बहुत गलत धारणाएं भी होती है कभी कभी हसबैंड वाइफ कपल में और आजकल कभी कभी ना उनको बच्चे नहीं हुए तो घरेलू प्रेशर भी होता है तो हम उसका भी उनसे काउंसलिंग करते हैं कि वो घरेलू प्रेशर से भी खुद को किस तरह से ओवरकम करें और वो प्रेशर से खुद को संभाले तो ये भी इसमें किया जाता है काउंसलिंग भी किया जाता है उनको एश्योरेंस भी दिया जाता है आयुर्वेदिकमा तो के तारा सिंह होकल भी है जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मैं उनका धन्यवाद देना चाहूंगी क्योंकि तो उनकी वजह से बटाला पहुंची हूँ तो वैसे तो मैं ग्वालियर नागपुर रायपुर मुंबई बाकी जगह भी मेरे विजिट होते हैं ऑल ओवर इंडिया में और फिर उसी के अंतर्गत मेरा यहाँ पंजाब में भी विजिट होता है तो मैं सबसे कहूंगी कि यहाँ पे बहुत अच्छा आयुर्वेदा का हमने पूरा स्टेटअप फॉर्म किया है जिसमें बाकी बीमारियों का भी पूरा इलाज होता है यहाँ बाकी डॉक्टर्स भी होते हैं आयुर्वेदिकर और यहाँ पूरा डॉक्टर्स है तो मुझे लगता है कि हमने सही जगह पे जाके ऑथेंटिक डॉक्टर से जाके हमारी चिकित्सा करनी चाहिए तो यहाँ सभी डॉक्टर्स प्रेजेंट है तो आप सबने इस चिकित्सा का लाभ लेना चाहिए और खुद को तो स्वस्थ करना चाहिए तो मैं बटाला के घर बटाला वासियों को कहना चाहूंगी कि अभी कल भी हमारा चार्स है तो आप यहाँ आइए यह यह और मौका दीजिए धन्यवाद कौर मेरी बेटी न पूरी बॉडी पैरालाइज हो जाती है

भाभी जी मैडम बहुत वधिया ट्रीटमेंट भी देंगे बहुत वधिया गलबात करते हैं हर एक गल समझ जाते हैं हाँ जी वो नाड़ी चिकित्सा नाड़ वेख के दस देंगे कि तुहाडी बॉडी कितनी स्ट्रैस वा कितनी तुहाडी बॉडी चंगी है कितनी तुहाडी बॉडी बीमार वा सारी गलबात दस देंगे तो अपने बारे में करवाने से ज़्यादा बताएँगे। इनके ऊपर पता है को आपने चीज़ बनाई तो उसमें से क्या सबका ये सब जगह ना दोनों जगहों से खेलने आने का सीधी तरफ़ पर कौशल करके क्या जगह ठीक ही है बाप ने कुछ इंसान ने अच्छा करा है तो जाए आप अभी तो जाए अभी तो ठीक है इनके ऊपर पता है कि रखनी है कुछ ज़माने के तो इसलिए नहीं आपको करन सब कार्य है उसके बाद तो पूरी प्रॉपर ठीक नहीं है कुछ और में इच्छा है आंधी थोड़ा फर्क होता है पर ऐसे पूरी चीजें फिर हास्य ज्यादा है कुछ जानते होंगे तो ना काफी फर्क होता है ये जैसे जाने भी आओ एक ना अपना बात कराओ एक ना इसके लिए हस्बैंड वाले अपने